जब इन्होंने बताया तो मैंने उसको आगे बढ़ाने के लिए उसको यूज किया घर के अंदर अपने बाहर। तो मैंने एक कफे सिरप है और एक जो औरतों का तेल है, ठंडा तेल, ये जो दो चीज़ें और एक पीने का साबुन, ये 3 चीज़ें मैंने इस्तेमाल लोगों को कराई। लोगों ने उसको इस्तेमाल की तो आज अल्लाह का शुक्र है, उसका कर्मो फजल है कि कफे सिरप इतना अपना असर दिखाया कि जो मेरे भाई थे गांव के मोहल्ले के, वो सांस किस तरीके से हापा करते थे और ईशा की नमाज पढ़ने के बाद मैं वो भी आके बैठ जाया करते थे, मैं भी बैठ जाया करता था। जब मैंने उनके कई दिन से उनका हालात को देखा, हालात को देखने के बाद मैंने कहा भाई अगर कुछ दवा चलती हो तो सही है, नहीं तो मैं आपको एक सिरप देता हूँ, उसको इस्तेमाल कीजिए। उन्होंने कहा कि ना मेरे पास पैसा नहीं है, मैं परेशान हाल हूँ। कहा कि ठीक है, मैं अपनी तरफ से इस सिरप को अपने देता हूँ, आपको आराम हो तो दे देना, नहीं हो पैसे मत देना। उन्होंने मैंने तीसरे दिन उनसे कहा था कि तीसरे दिन मुझको आप बताना क्या क्या आराम है। अल्लाह का कर्म फजल हुआ कि उसने इतना आराम दिया। चौथे दिन मेरे पास आकर कहने लगे भाई मैं बहुत बड़ा सुकून है, मैं जिस चीज़ का भपारा लिया करता था कैप्सूल का, आज मेरा वो भी खत्म हो गया। मैं अपनी बात यहीं पर खत्म करता हूँ। इतना बताना चाहता हूँ कि जब से ये कंपनियाँ बहुत है दुनिया के अंदर, लेकिन मैंने एक ऐसी कंपनी आज तक नहीं देखी।